Good morning, everyone. Now let's see some question based on the part that we had discussed yesterday. Now, what the question says, x square minus 4 modulus plus x square minus 9 modulus is equals to 5. Na? We have discussed the property mod x plus mod y na? Is equals to mod of x plus. So if you try to make this, how can you make it? So if you try to make it this, how will you make it? See, x square minus 4 minus of x square minus 9. Na? So this is nothing but mod of x minus of y. Mod x plus mod y. Na? When is this possible? See, ये दो numbers भले positive हो या negative हो उनका modulus हमेशा positive होगा. ये numbers का modulus positive होगा, इसका मतलब क्या है, दोनों numbers add हो रहे हैं. अब दोनों numbers जब add हो रहे हैं तो वो दोनों के difference के बराबर कब होंगे, कब होंगे, इन दोनों के बीच में भी addition होना चाहिए. ठीक है, modulus sign positive बना देगा, लेकिन जो operation होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, addition होना चाहिए. अगर आप देखेंगे तो सब्ट्रैक्शन है. हाउ कैन एडिशन परफॉर्म इफ दिस इज नेगेटिव, है ना, तो नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा, और दिस इज नेगेटिव तो नेगेटिव नेगेटिव फिर ऐड हो जाएंगे, है ना. सो व्हाट शुड हैपन, एक्स एंड वाई शुड हैव अपोजिट साइन. सो एक्स एंड वाई शुड हैव अपोजिट साइन. और एक चीज याद रखने को बोला था, दोनों इक्वल तब भी हो सकते हैं जब दोनों में से एक कोई जीरो हो. अगर वाई जीरो हो जाता है तो मॉड एक्स इक्वल टू मॉड एक्स आ जाएगा. एक्स एंड वाई शुड हैव अपोजिट साइन एंड वन ऑफ Or one of them should be zero. Compulsion नहीं है लेकिन हो सकता है. One of them can be zero. ठीक है, not should be, can be. ठीक है, तो इस केस में क्या हो गया, x into y less than equal to zero आ जाएगा. अब आपको x और y identify करना है, तो x square minus 4 into x square minus 9 less than equal to zero. Number line पे plot कर लेंगे, यहां से 2 minus 2, यहां से 3 minus 3. So minus 3, minus 2, 2, 3, right most positive wavy curve method जो हम लेते जा रहे हैं, less than 0 is this region. So x belongs to minus 3 से minus 2, union 2 से 3. ठीक है, let's go for the next question. Now, so this is a question number 1. When I'm talking about question number 2, question number 2 में देखेंगे, mod of x square minus 8x plus 12 upon x square minus 10x plus 21, and the same thing is written on the right hand side also. See, but likha kya hua hai, with a negative sign. Iska matlab aapka ye formula lag jayega, mod x is minus of x. Theek hai, now when mod x is equal to minus of x, ye kab hota hai? This is only possible when x is negative. Kyun negative? Dekho, yahan negative value insert karenge positive ho jayega, yahan negative insert karenge positive ho jayega, hai na. Agar aapke liye difficult hai understand karna, to hamesha ke liye aap graph draw karenge. Theek hai, y इक्वल टू x का ग्राफ है ये. ठीक है, ये मॉड x का ग्राफ है और y इक्वल टू माइनस x का ग्राफ ये है. ये y इक्वल टू माइनस x का ग्राफ है. अब दोनों इक्वल मतलब क्या है, ब्लैक और ब्लू इक्वल होना चाहिए, वो ये पार्ट के लिए है. सो फ्रॉम हियर आई कैन गेट x इज लेस देन और इक्वल टू 0, है ना. ये कब पॉसिबल है, दिस इज ओनली पॉसिबल व्हेन x इज नेगेटिव और इक्वल टू 0. तो यहां पे सेम कंडीशन, x की जगह क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है, तो आप बोल सकते हैं x स्क्वायर माइनस 8x प्लस 12 upon x square minus 10x plus 21 should be less than equal to 0. अब ये quadratic factorize करेंगे, wavy curve method से plot करेंगे और आपका answer आ जाएगा. इसको कैसे कर सकते हैं, 6 और 2 में आ जाएगा, x minus 6 into x minus 2. Correct? इसको कैसे कर सकते हैं, देखो 21 7 और 3 से बन सकता है, तो आ जाएगा x minus 3 into x minus 7 less than equal to 0. When I'm trying to plot them on the number line, है ना, wavy curve method, तो कौन से numbers हैं आपके पास, देखो 2, 6, 3, 7, तो आ जाएगा 2, 3, 6 और 7. अब मैंने आपको बताया था बबल रखना है, आपको कहां रखना है, 3 और 7 पे बबल रखना है. सो 3 और 7 कभी नंबर लाइन में, 3 और 7 कभी भी आपके सॉल्यूशन में नहीं हो सकते, है ना. नाउ दिस इज लेस देन 0, मतलब राइट मोस्ट पॉजिटिव, नेगेटिव पॉजिटिव, नेगेटिव पॉजिटिव, मुझे कौन सा पार्ट चाहिए, लेस देन 0. तो क्या आ जाएगा, x बिलोंग्स टू क्लोज इंटरवल ऑफ 2, 3 ओपन, यूनियन 6 close, 7 open. This is your final answer. Okay? Note this down. Then we'll be going for the next. Now let's see the third question. What the third question says? See, mod x plus mod of y is less than or equal to, if you see what operation is performed, x square minus 5x plus x minus 4x, 1 plus 2, 3. Matlab kya likha hua hai? Isko main aise understand kar sakta hu. Ye mera agar mod x ho gaya, ye mera mod y ho gaya, to this should be less than mod of x plus y. Hana? Ab maine aapko bataya tha. ये तीनों एक्चुअली क्या गिवन है, आपको साइड्स ऑफ अ ट्रायंगल गिवन है, है ना. या आप इसको ऐसे समझो कि सम ऑफ द टू साइड्स कैन नॉट बी लेस देन द थर्ड साइड, है ना. हमेशा ट्रायंगल में क्या होता है, सम ऑफ द टू साइड्स शुड बी ग्रेटर देन द थर्ड साइड. ओके,
अब लेस देन और इक्वल टू बोला है, ये इक्वल टू के लिए तो मुझे आता है सॉल्व करना है ना, मुझे आता है कि मैं कैसे इसको इक्वल टू के लिए सॉल्व करूं, मॉड एक्स प्लस मॉड वाई, ठीक है, मॉड एक्स प्लस मॉड वाई इज इक्वल टू मॉड ऑफ एक्स प्लस वाई। ये कब होगा, जब दोनों का साइन सेम होगा ना। देखो हो क्या रहा है, एडिशन हो रहा है, बाहर क्या होना चाहिए, बाहर क्या होगा, एडिशन होगा, अंदर क्या होना चाहिए, एडिशन होना चाहिए। ये कब पॉसिबल है, जब दोनों का साइन सेम हो। तो यहां से ये कंडीशन आ जाएगी, एक्स वाई शुड बी ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो, ठीक है। क्यों होना चाहिए, इक्वल टू जीरो भी हो गया अगर एक दोनों में से, जैसे वाई अगर जीरो हो गया तो आपका मॉड एक्स इक्वल टू मॉड एक्स आ जाएगा, ठीक है, तो दैट इज ऑल्सो एक्सेप्टेबल। सो एक्स इंटू वाई शुड बी ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, ये एक फर्स्ट कंडीशन है। और क्या लिखा हुआ है, सेकंड कंडीशन ये बोल रही है मॉड एक्स प्लस मॉड वाई शुड बी लेस देन मॉड ऑफ एक्स प्लस वाई। क्या कभी ऐसा पॉसिबल है कि ऐसा हो सके, नो नो सॉल्यूशन। तो यहां से तो आपको आ जाएगा नो सॉल्यूशन, ठीक है, तो या तो ये होगा या तो ये होगा, है ना। तो कभी भी मॉड एक्स प्लस मॉड वाई आपको बोला गया है लेस देन और इक्वल टू मॉड एक्स प्लस वाई, तो सिर्फ इक्वल टू पॉसिबल है, लेस देन तो पॉसिबल ही नहीं है। तो यहां से आपको नो सॉल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो क्या मिल रहा है आपको, देखो एक्स वाई ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, तो यहां जाएगा एक्स प्लस टू इंटू एक्स स्क्वायर माइनस फाइव एक्स प्लस वन, माइनस फाइव एक्स प्लस वन शुड बी ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो। सो यहां से आपको क्या रूट्स आ जाएंगे, देखो इसको फैक्टराइज करेंगे, सॉरी फैक्टराइज नहीं हो पाएगा, है ना, इसको फैक्टराइज करके देखो, फैक्टराइज नहीं हो पाएगा, विल बी सॉल्विंग इट बाय क्वाड्रेटिक फॉर्मूला, तो आ जाएगा एक्स इज इक्वल टू फाइव प्लस माइनस अंडर रूट ऑफ ट्वेंटी फाइव माइनस फोर इंटू वन अपॉन टू, जो आ जाएगा फाइव प्लस माइनस रूट ऑफ ट्वेंटी वन बाई टू, ठीक है। तो एक रूट आपके पास टू माइनस टू है, एक आपके पास माइनस टू है, एक फाइव माइनस रूट ट्वेंटी वन। अब रूट ट्वेंटी वन कुछ, रूट ट्वेंटी वन विल गिव यू वैल्यू विच इज बिटवीन फोर एंड फाइव, लेट्स से फोर पॉइंट फाइव, तो फाइव माइनस फोर पॉइंट फाइव स्टिल अ पॉजिटिव नंबर, तो पॉजिटिव नंबर तो यहां आ जाएगा फाइव माइनस रूट ऑफ, फाइव माइनस रूट ऑफ ट्वेंटी वन बाई टू, यहां आ जाएगा फाइव प्लस रूट ऑफ ट्वेंटी वन बाई टू, प्लस माइनस जो स्टोरी चलती है, ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो यहां से और यहां से आ जाएगा। तो व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ एक्स, एक्स बिलोंग्स टू माइनस टू से फाइव माइनस रूट ट्वेंटी वन बाई टू यूनियन फाइव प्लस रूट ट्वेंटी वन बाई टू से लेके इन्फिनिटी। सो दिस इज योर आंसर। नाउ लेट्स सी द फोर्थ क्वेश्चन, व्हाट द फोर्थ क्वेश्चन सेज, फोर्थ क्वेश्चन क्या बोल रहा है, देखो मॉड ऑफ एक्स प्लस थ्री प्लस मॉड ऑफ एक्स माइनस थ्री शुड बी लेस देन टू एक्स, है ना। अब यहाँ पे मॉड नहीं लिखा है, होना चाहिए था एक्चुअली मॉड, लेकिन नहीं है। अगर फॉर्मूला आप लगाना चाहेंगे मॉड एक्स प्लस मॉड वाई शुड बी लेस देन मॉड ऑफ एक्स प्लस वाई, लेकिन यहाँ पे देखेंगे क्या, देखो मॉड एक्स प्लस थ्री प्लस मॉड एक्स माइनस थ्री इज इक्वल टू, तो मेरे को क्या पता है मॉड ऑफ एक्स प्लस थ्री प्लस मॉड ऑफ एक्स माइनस थ्री लेस देन, अगर मुझे बोला जाता मॉड ऑफ टू एक्स, ठीक है, तो यहाँ पे क्या आ जाता, नो सोल्यूशन आ जाता, क्या आ जाता, नो सोल्यूशन, नो सोल्यूशन। इसका मतलब क्या है, ये क्वांटिटी जो हमारे पास है, ये क्वांटिटी जो हमारे पास है, ये कभी भी 2x से बड़ी नहीं हो सकती, है ना, सॉरी 2x से छोटी नहीं हो सकती ना, 2x mod of 2x cannot be greater than this। अच्छा मुझे ये चीज भी पता है, देखो mod x is less than x, ठीक है। अगर आप बात कर रहे हैं mod x और x के बीच में, क्या कभी ऐसा होगा कि mod x x से छोटा हो, तो यहां भी आपके पास नो सॉल्यूशन आ जाएगा, ठीक है। अब देखो, अब सबसे डीप चीज मैं आपको बता रहा हूं, यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस, है ना। सी x एक इंसान है, मॉड x एक इंसान है, ठीक है। अगर दोनों साइड हम 2 से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या डिफरेंस होगा, नहीं होगा, है ना। चलो अब देखो, 2x एक इंसान है, मॉड ऑफ 2x एक इंसान है, दोनों में बड़ा कौन है, मॉड x बड़ा है, ठीक है। नेक्स्ट 2x एक इंसान है और एक ये इंसान है ना, लेट्स टॉक अबाउट थ्री पर्सन्स, ये आपके पास पर्सन नंबर वन, पर्सन नंबर टू एंड पर्सन नंबर थ्री, ठीक है, दीज आर थ्री पीपल यू हैव। देखो वन टू से बड़ा हो सकता है, कभी नहीं, तो टू सबसे बड़ा है, वन और टू में, है ना, टू बड़ा है, टू और थ्री में कौन बड़ा है, थ्री बड़ा है। तो देखो, तो इसमें अगर हम ग्रेटर देन की बात करते हैं, सो थ्री इज ग्रेटर देन टू, इतना मुझे पता चला। अगर मुझे ये पता चला थ्री टू से बड़ा है, तो मुझे बाय डिफॉल्ट ये पता है कि टू वन से बड़ा है, तो मैं बोल सकता हूं थ्री वन से बड़ा है। तो यहां पे क्या पूछा है, थ्री वन से छोटा है, तो क्या थ्री वन से छोटा हो सकता है, तो यहां आ जाएगा नो सॉल्यूशन, ठीक है। अच्छा नो सॉल्यूशन आपके पास आ जाएगा। अच्छा नाउ लेट्स गो फॉर द फिफ्थ क्वेश्चन। देखो फिफ्थ क्वेश्चन क्या बोल रहा है, मॉड ऑफ समथिंग प्लस मॉड ऑफ समथिंग शुड बी ग्रेटर देन दिस, तो मतलब इसका सॉल्यूशन आएगा ना, जब भी ये टर्म्स मॉड एक्स प्लस मॉड वाई
लेस देन हो जाता है तब गड़बड़ बन जाती है, ठीक है। इतना याद रखेंगे आप, जितनी भी मैंने आपको इनइक्वालिटीज बताई थी उसमें हमेशा एक ही प्रॉब्लम होता है, मॉड एक्स प्लस मॉड वाई लेस देन समथिंग अगर आ जाता है तो देर इज अ डेफिनेट चांस कि वी विल गेट अ नो सॉल्यूशन, ठीक है। अच्छा अब देखो, मॉड एक्स प्लस वन प्लस मॉड एक्स माइनस वन वैल्यू शुड बी ग्रेटर देन 2x, ठीक है। अब मैं आपको देखो इसको करने का बहुत सारे तरीके हैं, हम सबसे इजी तरीका ले रहे हैं। कौन सा है सबसे इजी तरीका? टू क्रिएट दिस होल एक्सप्रेशन इनटू एन इंटरवल, है ना। इसको हम पूरा एक डेफिनेशन में कन्वर्ट करेंगे। क्या करेंगे? इसकी डेफिनेशन में कन्वर्ट करेंगे, डेफिनेशन। अब आपको डेफिनेशन निकालना मैंने बताया था, कैसे आप इसका डेफिनेशन निकालेंगे देखिए कब ये ग्राफ दोनों का चेंज हो रहा है। देखो इसका माइनस वन पे चेंज होगा, इसका वन पे चेंज होगा ना, तो यहां पे एक माइनस वन, यहां पे एक प्लस वन ले लेते हैं। तो माइनस वन के तो ये वाला कहां चेंज हो रहा है? माइनस वन पे। ये कहां चेंज हो रहा है? वन पे। तो वन पे इसका डेफिनेशन चेंज हो रहा है, तो वन के आगे इसका डेफिनेशन एक्स माइनस वन है, वन से पहले इसका माइनस ऑफ एक्स माइनस वन है, माइनस ऑफ एक्स माइनस वन है। अच्छा माइनस वन पे इसका डेफिनेशन चेंज हो रहा है, तो माइनस ऑफ एक्स प्लस वन यहां इसका डेफिनेशन है, एक्स प्लस वन इसका डेफिनेशन है, एक्स प्लस वन इसका डेफिनेशन है, ठीक है। अच्छा तो माइनस वन से जब भी वैल्यू छोटी है तो इससे पहले की डेफिनेशन क्या है? दिस प्लस दिस, क्योंकि एक्सप्रेशन में दिस प्लस दिस है। देखो ये वाला एक्सप्रेशन है, ठीक है, ये वाला एक्सप्रेशन है, इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है, तो ये आ जाएगा माइनस एक्स माइनस वन माइनस एक्स प्लस वन, तो ये दोनों कैंसिल आ जाएगा माइनस टू एक्स। सो डेफिनेशन ऑफ द फंक्शन इज नथिंग बट माइनस टू एक्स। कौन सा डेफिनेशन? हम इस डेफिनेशन की बात कर रहे हैं, ये इनइक्वालिटी को लास्ट में सॉल्व करेंगे। इट इज माइनस टू एक्स फॉर एक्स वैल्यू लेस देन इक्वल टू माइनस वन, ठीक है। इक्वल टू अगर आपको नहीं भी लगाना है तो भी चलेगा, ठीक है, लेस देन माइनस वन, क्योंकि यहां लगा देंगे हम। नाउ व्हेन आई एम टॉकिंग अबाउट दिस, दिस इज एक्स प्लस वन माइनस एक्स प्लस वन, तो ये आ जाएगा टू फॉर एक्स वैल्यू लाइंग बिटवीन वन एंड माइनस वन, ठीक है। नेक्स्ट ये डेफिनेशन क्या देगा? टू एक्स देगा, देखो तो यह आ जाएगा आपके पास टू एक्स फॉर, यहां माइनस दिखना चाहिए, टू एक्स फॉर एक्स वैल्यू विच इज ग्रेटर देन वन, ठीक है। तो आपके पास ये डेफिनेशन आ गया। नाउ आई कैन री राइट दिस एक्सप्रेशन विद दिस, है ना। नाउ फॉर एक्स वैल्यू विच इज लेस देन माइनस वन, माइनस ऑफ टू एक्स शुड बी ग्रेटर देन टू एक्स, दिस इंप्लाइज फोर एक्स शुड बी लेस देन जीरो, ठीक है। यहां से क्या आ गया? देखो फोर एक्स शुड बी लेस देन जीरो, दिस इंप्लाइज एक्स शुड बी लेस देन जीरो। तो ये वाला अगर आपका ये कंडीशन है तो यहां पर आपका सोल्यूशन मिल रहा है एक्स लेस देन जीरो, तो इसका फाइनल आंसर क्या आ जाएगा? एक्स वैल्यू लेस देन माइनस वन आ जाएगा ना, क्योंकि दोनों का इंटरसेक्शन लेंगे हम। क्यों? फॉर दिस वैल्यू दिस हैज टू सैटिस्फाई, एक्स का वैल्यू लेस देन जीरो भी होना चाहिए और एक्स का वैल्यू लेस देन माइनस वन भी होना चाहिए, ठीक है। तो एक्स लेस देन माइनस वन आपका फर्स्ट केस बन गया। नाउ फॉर माइनस वन एक्स वैल्यू वन, व्हाट वी आर गेटिंग इज टू शुड बी ग्रेटर देन टू एक्स। इसका मतलब क्या है? टू टू कैंसिल कर सकते हैं, एक्स शुड बी लेस देन वन, ठीक है। तो यहां से आपके पास क्या कंडीशन आ गई? एक्स शुड बी लेस देन वन, या वन का वैल्यू एक्स से बड़ा होना चाहिए, ठीक है। अगर इनमें हम कॉमन इंटरसेक्शन निकालेंगे तो क्या आ जाएगा? एक्स बिलोंग्स टू माइनस वन से वन, माइनस वन से वन ओपन। देखो एक्स लेस देन वन तो वन पे ओपन आ जाएगा क्योंकि वन इंक्लूडेड नहीं है, और वन से हर छोटी वैल्यू और ये माइनस वन से वन के बीच में हर एक वैल्यू, तो माइनस वन से वन के बीच में हर एक वैल्यू वन नॉट इंक्लूसिव, ये आपका सेकेंड आंसर आ गया। नाउ फॉर एक्स ग्रेटर देन वन क्या मिल रहा है मेरे को? देखो मेरे को मिल रहा है माइनस टू एक्स, मेरे को मिल रहा है टू एक्स ग्रेटर देन टू एक्स। तो क्या टू एक्स का वैल्यू टू एक्स से बड़ा हो सकता है? तो यहां से क्या आ गया? क्या 2x का वैल्यू 2x से बड़ा हो सकता है? अगर यहां लेके जाएंगे तो यहां पे आ जाएगा आपके पास 0 greater than 0, जिसका मतलब है यहां से आपको मिलेगा नो सॉल्यूशन, ठीक है, यहां से आपको मिलेगा नो सॉल्यूशन। अच्छा अब यहां मिला x less than minus 1, यहां मिला x belonging to minus 1 से 1, तो क्या मैं करूंगा आप बताओ? चलिए इसका और इसका कॉमन सोल्यूशन ले लेंगे, इसको इसको यूनियन कर देंगे, यूनियन, ठीक है, दिस सेट प्लस दिस सेट, सो व्हाट इज द फाइनल आंसर? सो फाइनल आंसर इज x belonging to माइनस इनफिनिटी से वन, दिस इज द फाइनल आंसर। ओके नाउ लेट्स गो फॉर द लास्ट क्वेश्चन। हाँ आफ्टर दिस क्वेश्चन वी विल बी डिस्कसिंग ऑल द प्रीवियस जेईई क्वेश्चंस बेस्ड ऑन दिस, ठीक है। सो मॉड ऑफ समथिंग प्लस मॉड ऑफ समथिंग, तो फिर से वही लिखा हुआ है मॉड एक्स प्लस मॉड वाई, यहां क्या लिखा हुआ है? देखो इसको अगर इसमें से सब्ट्रैक्ट करेंगे ना तो ये 2x plus 1 minus 2x plus 1, तो यहां पे आ जाएगा मॉड ऑफ y minus x लिखा हुआ है एक्चुअली, ठीक है। देखो कैसे लिखा हुआ है, यहां y minus x करके देखो आप, 2 raise to x plus 1 माइनस टू रेस टू एक्स प्लस वन, तो ये कैंसिल हो जाएगा मॉड ऑफ टू। अब मॉड ऑफ टू तो टू ही होता है, तो वही चीज लिखी हुई है,
ठीक है. सो व्हाट कैन आई से, आई कैन से दैट मॉड एक्स प्लस मॉड वाई इज इक्वल्स टू मॉड ऑफ वाई माइनस एक्स बोलो या एक्स माइनस वाई बोलो. अब ये दोनों कब होगा, देखो इक्वल, ये दोनों तभी इक्वल होगा जब ये ऑपरेशन एडिशन करेगा हमेशा और ये सब्ट्रैक्शन गिवन है. तो मैं सब्ट्रैक्शन को एडिशन में कब कन्वर्ट कर सकता हूं, जब इन दोनों का साइन अपोजिट होगा. तो मैं यहां से बोल सकता हूं कंक्लूजन इज x into y should be less than or equal to 0. अब less than or equal to 0 means what? 2 raise to x, sorry, 2 raise to x minus 1 into 2 raise to the power of x plus 1 should be less than or equal to 0. अब इसको नंबर लाइन पे प्लॉट करेंगे. देखो ये वाला पॉइंट कभी 0 नहीं हो सकता, तो इट्स अ पॉजिटिव नंबर, डजंट अफेक्ट. व्हाट विल अफेक्ट इज नथिंग बट दिस नंबर x is equal to 0 plus or minus, ठीक है. अब less than 0 ये पार्ट के लिए, तो आपका आंसर आ जाएगा x belonging to minus infinity to 0. ठीक है, सो प्लीज नोट दिस डाउन.